guys, welcome to my channel. आज हम बोट Airdopes 441 Pro का अनबॉक्सिंग करने वाले हैं. So let's see what happens. इससे पहले बोट ने एक लॉन्च किया था, वो था Airdopes 441. ये उसका लेटेस्ट वर्जन है. ये एक्चुअल में मुझे मिले हैं 2499 के. तो आप देख सकते हैं इसमें ब्लूटूथ 5.0 की कनेक्टिविटी है और पावर बैंक की तरह भी इसको आप यूज़ कर सकते हैं. IPX7 वाटर रेजिस्टेंट है. 2600 mAh की कैरी केस में बैटरी है, जो कि आप अगर इन केस आपके फ़ोन में बैटरी कम है तो आप इमरजेंसी के टाइम पे यूज़ कर सकते हैं उसको. और 150 घंटे का ये प्लेबैक टाइम देता है आपको. 5 आवर्स का तो नॉर्मल है ही, बट 150 आवर्स का केस के साथ आप. और IPX7 वाटर रेजिस्टेंट है, स्वेट रेजिस्टेंस है. सो आप जिम में भी यूज़ कर सकते हैं इसको. अब वेट ना करते हुए ओपन करते हैं. बोट ने पैकिंग तो बहुत अच्छी दी है. तो आपके सामने है जैसे ये सबसे पहले केस. ये ओपन करने से पहले हम देख लेते हैं इसमें बोट ने क्या क्या हमें दिया है. 1 साल की वारंटी के साथ आते हैं. और ये कुछ मैनुअल दिया है जिसमें और भी बोट के रॉकर्स हैं. दैट्स इट. देखते हैं जो हमने ऑर्डर किया है वो कैसा है. इसके अंदर हमें वायर मिल जाती है जो कि टाइप सी का चार्जिंग पोर्ट है. दैट्स इट. बॉक्स में और कुछ खास नहीं है. और एक एक्स्ट्रा ईयरबड्स मिल जाएंगे जो कि मैं दिखा देता हूँ आपको. मैंने एक्चुअल में रेड कलर का मंगाया था, तो इसलिए मुझे रेड ईयरबड्स मिले हैं. तो ये देखिए, लेट्स ओपन द मिस्ट्री बॉक्स. ओपन करते हैं, देखते हैं पहले इसमें क्या है. इसके पीछे मॉडल नंबर लिखा हुआ है बोट का 441 Pro. रियल में 2600 mAh की बैटरी देता है ये बॉक्स सिर्फ. लेट्स ओपन. बहुत ही अच्छा बॉक्स बनाया है. देखिए, काफ़ी अच्छी ब्रांडिंग दी है बोट ने. और ये LED लाइट्स शो करती हैं कि कितनी चार्ज्ड है. इसमें नया कुछ दिया है बोट ने. लेट्स ओपन इट. अब पता नहीं ओपन होगा कि नहीं. इसमें क्या है देखें. वो इसमें एक USB, आप इसको चार्जिंग पोर्ट की तरह यूज़ कर सकते हैं. और एक टाइप सी पोर्ट की जो टाइप सी पोर्ट का कॉलम दिया है, जो कि आप इस केबल के थ्रू इसको बॉक्स को चार्ज कर सकते हैं. और इसको करते हैं बंद. इसका मुझे सबसे नेगेटिव पॉइंट जो लगा वो ये कि जब आप किसी लैपटॉप के साथ कनेक्ट करते हो तो उसमें इसकी साउंड बहुत ही फ्लक्चुएटिंग होती है. सो वो इसका नेगेटिव पॉइंट है कि लैपटॉप के साथ आपको ये इशू आ सकता है, बट फ़ोन के साथ ऐसा कोई इशू नहीं आएगा. तो मैं आपको बताना चाहूँगा, एक्चुअल में अगर कोई बेस लवर है वो इन डोप्स को ख़रीदना चाहता है. बेस्ट ईयरडोप्स हैं इस रेंज में. इसमें बेस भी काफ़ी अच्छा है. 6mm के ड्राइवर्स के हिसाब से बहुत अच्छा बेस है इसमें. इन केस आपके पास कोई फिटनेस वॉच है, फिटनेस वॉच से वॉल्यूम कंट्रोल कर सकते हैं, म्यूज़िक कंट्रोल कर सकते हैं. सो
एज इन बहुत अच्छे हैं। होप करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। सो लाइक, कमेंट और शेयर करना मत भूलिएगा। और ऐसे ही मैं आपके लिए नई नई वीडियोस लाता रहूँगा। सो ओके, गुड बाय, टेक